लोकसभेच्या पाचव्या टप्प्याचा प्रचार सध्या शिगेला आहे आणि याच पाचव्या टप्प्यामध्ये जे जे उमेदवार रिंगणामध्ये आहेत ते लोकांपर्यंत पोचण्यासाठी अनेक मार्गाचा अवलंब करतायत खरं तर सध्या मी धारावीमध्ये आहे आणि धारावीची ओळख जी आहे ती सगळ्यात मोठी झोपडपट्टी म्हणून केली जाते मात्र गेल्या काही वर्षांपासून याच धारावीमध्ये अनेक कलाकारही दिसून येत आहेत कारण स्लमडक मूवी असो किंवा अगदी गलीबॉयसारखा सिनेमा असो याच धारावीमध्ये खरं तर अनेक कलाकार या निमित्तानं जे आहेत ते पुढे आलेले बघायला मिळत आहेत आणि याच कलाकारांना हाताशी धरून सध्या प्रचार जो आहे तो उमेदवार करताना दिसून येत आहेत माझ्यासोबत या ठिकाणी काही कलाकार आहेत आपण त्यांच्याचकडून आहोत की तुम्ही कलाकार आहात तुम्ही रॅपर आहात कशा पद्धतीने तुम्ही रॅप सॉंग बनवलेला आहे जरा प्लीज बोलून दाख ऐका कितने सालों से देख रहे हम डेवलपमेंट के सपने थक गए सुन के इनके जुटे वादे में अब वक्त है बदलने का सही इंसान को चुनने का सबको साथ लेके चलने का स्मार्ट खासधार लेके आया स्मार्ट योजना महिलाओं को मिला जिंदगी में नया हौसला विकसित मुंबई मतलब विकसित भारत झोपड़पट्टी भी बनेगा भी बड़ा इमारत अभी गली से आवाज सीधा दिल्ली में अपने चाली वाले पोचे बिल्डिंग में सुन एडुकेट एजुटेट एंड ऑर्गेनाइज बाबा साहेब जैसा करते सबको यूनिफाई अपना विजन है अलग अपना मिशन आहे अलग साथ मिलके करेंगे हम पॉवर्टी का नष्ट धनुष्य पे तुम रखो अपना फ रखो अपना ट्रस्ट फिर डेव्हलप होगा नेशन और खत्म होगा कष्ट एक नंबर खरं तर बघायला गेलं तर याच रॅपच्या माध्यमातून सगळे धारावी खरं तर कॅप्चर करण्याचा प्रयत्न केलेला आहे एकूण धारावी जर बघितली तर बैठ्या साडी आहेत या अरुंद गल्ल्या आहेत अगदी लहान लहान मुलं ज्या पद्धतीनं आपण बघतो आहे किंवा डेव्हलपमेंट जे गेलं अनेक वर्षांपासून आपण ऐकतो आहे या सगळे मुद्दे तो रॅपमध्ये कवर केलं आहे हां मी मतलब मोस्ट ऑफ द टॉपिक्स मी कवर केलं आहे अजून एकदा मी बोलायला चाललं तर गाण्याचा लिमिट नऊ दहा मिनिट होणार कारण धारावीमध्ये खूप प्रॉब्लेम आहे हे कोणी को, कोणी लोक बघून अंधेगा करतात पण दे आम्ही लोक इकडे राहतात आम्हाला माहिती आहे काय काय आम्ही किस चीजचे गुजर रहे वो हो, चीज लोग देखते तो मला असं वाटलं की मला हे हे जे काही गोष्ट आहे मला गाण्यामधून बो गाणे चं मदत बोलायचं आहे लोकांबरोबर माझा मेसेज माझा काय मेसेज आहे ते मला पोचायचं आहे लोकांमध्ये बघ मी आमचा काय म्युझिक आम्ही कशासाठी करतो एंटरटेनमेंटसाठी नाही आम्ही म्युझिक आ, आ चेंजसाठी करतो आहे की आमचं गाणे कोणी ऐकून आमचा मेसेज त्यांना जावे आणि काय चेंज हो होयचं आहे आप बचपन से लेकिन धारावी को बहुत नजदीक से देखते हो धारावी में और क्या क्या फिलहाल सवाल है जो जिसका उत्तर मिलना अपेक्षित है डेवलपमेंट का मुद्दा जो है और कौन से कौन से सवालात हैं देखो धारावी में बहुत सारा चैलेंजेस है अभी बारिश में होएगा तो एक अलग चैलेंज है कोविड होएगा तो एक अलग चैलेंज है वैसा मतलब हर एक नया नया चीज़ आएगा तो एक नया नया चैलेंज बढ़ते ही जाता है तो वो सब चीज़ के लिए अपने को एक सोल्यूशन निकालना बहुत इम्पॉटेंट है और हम लोग जब भी कोविड भी आया था हम लोग ने एक गाना बनाया था जिसके थ्रू अवेयरनेस स्प्रेड किया हम लोग ने अभी इलेक्शन टाइम है तो हम लोग अभी एक अलग अवेयरनेस कर रहे हैं क्योंकि काफ़ी साल से हम लोग सुन रहे हम की धारा भी डेवलप होगा डेवलप होगा और हो रहा ही है अभी भी तो हम लोग चाहते हैं कि वो थोड़ा जल्दी हो क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिन लोगों को भी वो डेवलपमेंट देखना है क्योंकि उन लोग भी बहुत साल से इधर मेहनत कर रहे हैं उन लोग ने छोटा झोपड़ी से अभी थोड़ा बड़ा मकान बना लिया अभी इसके आगे उन लोग किधर जाएंगे ये क्वेश्चन मार्क है लेकिन धारावी में जो लोग रहते हैं उनको देखने का नज़रिया भी अलग होता है क्योंकि एक यहाँ पर बड़ी झोपड़पट्टी है काफ़ी इलीगल कामें होती है ऐसा भी कहा जाता है तो आपको लगता है रैप सॉन्ग के माध्यम से आप जो बात रखना चाहते हैं क्या ये सरकार तक पहुँच सकती है या बदलाव आ सकता है देखो लोग क्रिमिनल बनते हैं वो क्योंकि मजबूरी है अगर वो मजबूरी नहीं रहेगी उन लोगों को काम धंधा रहेगा तो कोई क्रिमिनल बनेगा ही नहीं और धारावी का नाम भी बिगड़ेगा नहीं तो मैं ये चाहता हूँ कि सही लोग को सब लोग को सही तरीके का एजुकेशन मिले उन लोग को सही जॉब फैसिलिटी मिले कि उन लोग ऐसा गलत काम करने जाएंगे नहीं अगर अपन उन एक बच्चे को सही एजुकेशन देंगे तो वो पढ़ लिख के बड़ा इंसान बनेगा वो क्रिमिनल नहीं बनेगा अगर उसको पढ़ने के लिए अगर उसको पैसा नहीं है और उसको उसके पैसा फीस भरते भरते उसके घर वाले तकलीफ उठा रहे तो वो पढ़ने का मन नहीं रहेगा उसको वो बोलेगा कि मैं भी कुछ करता हूँ और मैं मेरे घर पे पैसा लाता हूँ तो इस तरीके से बहुत सारा यूथ का माइंड डाइवर्ट हो जाता है अगर उन लोगों को सही एजुकेशन फैसिलिटी मिलेगा और सही ये फैसिलिटी मिलेगा तो उन लोग भी अपने लाइफ में कुछ करके दिखा सकते हैं रैप के माध्यम से आपने जो आवाज़ लोगों तक पहुँचाने की कोशिश की है क्या लगता है कि ये जो है वो आवाज़ लोगों तक पहुँच जाएगी रुको एक आ, चार्था, चार्था जा रुको। तो आपको लगता है मतलब रैप के माध्यम से आपके जो मुद्दे हैं वो लोगों तक पहुंच सकते हैं मतलब जिस तरह प्रयास किया है आपने मुद्दों को लेकर कि मेरे को लगता है कि देखो अभी जो ऑलरेडी एक जनरेशन है जिन्होंने पूरा वो तकलीफ देख लिया है उन लोग के लिए लाइफ अलग है बट अभी जो हम लोग म्यूज़िक के थ्रू जो चेंज आ, लाना चाह रहे हैं वो अपनी अगले जनरेशन के लिए कि उन लोग को वो तकलीफ देखने नहीं मिले क्योंकि अभी बहुत सारा हम लोग का पेरेंट्स ने बहुत सारा तकलीफ उठा लिया है और हम लोग नहीं चाहते कि हम लोग का बच्चे लोग भी यही सेम तकलीफ के से गुजरे तो उसके लिए हम लोग भी मेहनत करें हम लोग भी ट्राई करें कि हम लोग के म्यूज़िक के थ्रू एक चेंज लाए हम लोग के म्यूज़िक के थ्रू ये मैसेज लोगों तक ही नहीं बट बड़े बड़े लोग तक भी पहुँचे और ये डेवलपमेंट जो चीज़ है वो जल्द से जल्द हो और लोक के लाइफ बेटर हो तर आपण बघतोय की या ठिकाणी हे गलीबॉईज आहे जे प्रचार करतायत आणि धारावीचा मूळ मुद्दा जो आहे तो रॅपच्या माध्यमातून लोकांपर्यंत आणण्याचा प्रयत्न करतायत जेणेकरून लोकांपर्यंत पोचेल लोकांना कळेल की नेमकं आपल्याला कुणाला वोट करायचं आहे त्याच्यानंतर खरं तर या ठिकाणी अनेक बदल अपेक्षित आहे आणि ते बदल देखील रॅपच्या माध्यमातून जे आहे ते सांगण्याचा सा प्रयत्न या ठिकाणी या कलाकारांनी केलेला बघायला मिळतोय कॅमेरापासून अरविंद अरविंद वैदेही काणेकर साम टीव्ही न्यूज मुंबई देश विदेशातील प्रत्येक घडामोडींचे लाईव्ह अपडेट मिळवण्यासाठी आता साम टीव्हीच्या सर्व सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्मला लाईक फॉलो आणि सबस्क्राईब करा तसंच सर्व नोटिफिकेशनसाठी बेल ऐकॉन प्रेस करायला विसरू नका